हेलो, अस्सलाम वालेकुम। असद अली टीवी रिपेयर में सब दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा टॉपिक है सोनी 40BX400 का 3 टाइम ब्लिंकिंग एरर आ रहा है, तो इसके बारे में आज हम देखते हैं कि ये क्या फॉल्ट निकलता है। ये एलईडी है, ये स्टैंड बाई पे है। अभी मैं इसे स्टैंड बाई से निकालता हूँ। लें जी, ये मैंने स्टैंड बाई से इसे निकाला है। ये देखें, ये ग्रीन लाइट पे आ गई है और ये सोनी लिखा हुआ है और साथ ही ये देखें, ये 3 टाइम ब्लिंकिंग एरर पे चली गई है। ये देखें, आपको ये एरर दिखा रहा है। ये 3 टाइम ब्लिंक करती है, उसके बाद थोड़ा स्पेस लेती है, फिर 3 टाइम ब्लिंक कर रही है। अब देखते हैं, ये इसका बोर्ड है सब्सक्राइब और ये इसकी सप्लाई है। इसके बोर्ड मेंशन करते हैं। पहले देखते हैं कि बोर्ड इसके ठीक आ रहे हैं। ये मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये क्योंकि ऑलरेडी ये ब्लिंकिंग एरर पे है, तो हमें साथ में ऑन करके तो फौरी तौर पे बोर्ड चेक करने होंगे। ये मैंने इसे ऑन किया है, तो ये मैं पहले चेक करता हूँ। ये 5 वोल्ट, इसके 5 वोल्ट स्टेबल हैं, ओके आ रहे हैं। और एक में ये भी दोबारा ब्लिंकिंग एरर पे चली गई है, क्योंकि ये बार बार एक मिनट ये दोबारा ब्लिंकिंग एरर पे चली गई है। तो अच्छा, मैं इसके वोल्ट मेंशन करके आपको टैली करके आपको जो है मैं पिक्चर पे समझाता हूँ कि इसके ये देखें बार बार ब्लिंकिंग एरर पे जा रही है। तो मुझे थोड़ा चेकिंग में मसला हो रहा है वीडियो बनाते हुए, तो मैं चेक करके आपको वोल्ट पिक्चर के ऊपर मेंशन करता हूँ। ये वाला बोर्ड है जी, यहाँ से वोल्ट चेक करने हैं हमने। तो ये देखें जी, इस कॉइल पे जो है हमारे 5 वोल्ट ओके आ रहे थे, वो मैंने आपको मीटर पे दिखा दिया था। लेकिन इसके बाद जो हमारे 12 वोल्ट यहाँ पे बनने हैं अपना ऑडियो के लिए, ये 12 वोल्ट ऑडियो आईसी वाले ये मिसिंग है, ये नहीं आ रहे। यहाँ पे ये फ्यूज़ लगा हुआ है, फ्यूज़ इसका ओपन है। बहरहाल हम चेक करते हैं। ये वाडी ये देखें, यहाँ से यहाँ पे 12 वोल्ट आने होते हैं ये ऑडियो आईसी पे। तो मैं यहाँ पे चेक करता हूँ कि ये देखें ये फ्यूज़ लगा हुआ है। फ्यूज़ से पहले 12 वोल्ट आ रहे हैं और ये फ्यूज़ से आगे 12 वोल्ट मिस है। इसका मतलब है इसका ये फ्यूज़ तो ओपन है ही, लेकिन फ्यूज़ किस वजह से ओपन है, तो इस चीज़ को चेक करने के लिए हमें पहले थोड़ा तसल्ली करनी पड़ेगी कि ये किस वजह। ये देखें, ये फ्यूज़ ओपन है, तो ये किस वजह से जला है। मैं पहले बोल्ट चेक कर लूँ। ये देखें, ये जब मैंने फ्यूज़ चेक किया था 12 वोल्ट, तो ये 12 वोल्ट ऑडियो वाला तो ये ओपन था, तो ये ओपन था, तो आगे ये शॉर्ट बोल रहा था। तो फ्यूज़ से आगे 12 वोल्ट बिल्कुल शॉर्ट बोल रहे थे। तो ये पीछे मैंने ये बोर्ड ओपन करके मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये पीछे ये पेपर कैपेसिटर लगे हुए थे बैक साइड पे इसके। तो ये 4 पेपर कैपेसिटर मैंने ओपन कर दिए यहाँ से। इनमें से एक पेपर कैपेसिटर था, वो शॉर्ट बोल रहा था, जिसकी वजह से ये शॉर्टेज आ रही थी। और शॉर्टेज की वजह से पीछे से फ्यूज़ जो सप्लाई में से था वो उड़ गया था। तो अब मैंने वो फ्यूज़ वो लगा दिए हैं। यहाँ पे फ्यूज़ मैंने इसके सप्लाई के बैक साइड पे लगा दी है। तो ये हमने ओके कर दिए फ्यूज़ वगैरह लगा के। अब मैं आपको इसको चेक करवाता हूँ ऑन करके। ये एक मिनट, ये मैं ऑन की, ये देखें सोनी लिखा हुआ है और सोनी लिखा हुआ आने के बाद ये देखें, ये हमारा सेट बिल्कुल ऑन हो गया। अभी हमारा सेट ब्लिंकिंग एरर पे नहीं जा रहा। तो ये 3 टाइम ब्लिंकिंग एरर जो आ रहा था, ये आपके सामने निकल गया है। इसका जो 12 वोल्ट ऑडियो फ्यूज़ था वो ओपन था। ओके जी, शुक्रिया मेरे वीडियो देखने का, बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें, ताकि आपको मज़ीद अच्छी इस तरह की वीडियोस मिलती रहें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, बाय।